दोस्तों, एक बार ट्रेन की पटरी पर मोटी चैन बांध दी जाती है, ये देखने के लिए कि इंडिया, चाइना, पाकिस्तान के अंदर ऐसी कौन सी ट्रेन है जो इस चैन को तोड़कर आसानी से पार कर लेगी। नंबर 3 पर भेजी जाती है पाकिस्तान वाली ट्रेन। पाकिस्तान वाली ट्रेन आती तो है पूरी स्पीड से, मगर चैन नहीं टूटती और ट्रेन का तेल निकल जाता है। चलो कोई बात नहीं। नंबर 2 पर भेजी जाती है चाइना वाली ट्रेन। चाइना वाली ट्रेन भी आती तो है फुल स्पीड से, लेकिन ये ट्रेन भी चैन नहीं तोड़ पाती और टूट कर बिखर जाती है। और अब बारी आती है इंडिया वाली ट्रेन की, मगर वो देखने से पहले सभी लोग जल्दी से वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो और ये कौन सी ट्रेन है कमेंट में बताओ। अब नंबर 1 पर भेजी जाती है इंडिया वाली ट्रेन। इंडिया वाली ट्रेन चैन के साथ दोनों कार भी तोड़ देती है।